खांसी वाला कफ सिरप अपने बच्चों को भूल कर भी मत पिला देना, क्योंकि पिछले साल 141 बच्चे की जान कफ सिरप पीने की वजह से हो गई थी। वीडियो गौर से देखना। होता क्या है, कुछ मां बाप क्या करते हैं, उनके बच्चे को सर्दी खांसी होता है तो चुपचाप से मेडिकल स्टोर जाते हैं, वहां सर्दी खांसी का दवा बिना डॉक्टर के पर्ची का ले लेते हैं। बस यही चीज आपके बच्चे पे भारी पड़ सकता है। और डीसीजीआई ने 4 साल के कम बच्चे को कफ सिरप पिलाने पे बैन लगा दिया है। यह जानकारी बहुत सारे लोगों को नहीं है। आपका यह फर्ज बनता है कि जिनके घर में छोटे छोटे बच्चे हैं उन सब तक इस वीडियो को पहुंचा देना। अपने सभी दोस्तों को, अपने सभी रिश्तेदारों को इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब, व्हाट्सएप में सबको बता देना, ताकि और बच्चों का जान ना जाए। मां बाप सतर्क रहे और इस चीज के बारे में जान ले।